दिल से बुलाया केमेस्ट्री कलास टुबेल को प्राहने इमांसु कुमार आया तो चैप्टर हमारा दोस्त एल्डिहाइट कीटोन और कार्बोगजिलिक एसीड सबसे पहले आता है मेरे सामने की कार्बोनील ग्रूप क्या है तो देखिए दोस्त जिस तरह डाय भैलेंट कीटो ग्रूप को कार्बोनील ग्रूप केते हैं और कार्बोनील ग्रूप के पास कार्बोनील कार्बन होता है और कार्बोनील ऑक्सिजन होता है तो जिस तरह दोस्त बोईज और गर्ल्स को एक साथ स्टुडेंट बोलते हैं उसी तरह ऐल्लिहाइड और किटोन को एक साथ कार्बोनील कंपाउंड कहते हैं अब देखिए दोस्त कार्बोनील कंपाउंड का जेनरल रिपरजेंटेशन हो गिया RCHO, ARCHO, यह हमारा एल्लिहाइड का रिपरजेंटेशन हो गिया अगर हम किटोन का जेनरल रिपरजेंटेशन की बात करें तो डाइबहलेंड किटो ग्रूप के दोनों खाली बॉन्ड में अलकाईल ग्रूप लगा होगा चाहे डाइभेलेंट किटो गुरुप के दोनों खाली बॉंड में एरायल गुरुप लगाओगा चाहे डाइभेलेंट किटो गुरुप को हम लोग किटो बोलते हैं तो डाइभेलेंट किटो गुरुप के एक खाली बॉंड में अलकायल गुरुप लगाओगा और दूसरा खाली बॉंड में एरायल ग्रूप लगाओगा तो यह हमारा जैनरल रिपरजेंटेशन खतम हुआ अब हम लोग दो जैनरल फॉर्मूला पढ़ेंगे कार्बोनिल कंपाउंड का तो कार्बोनिल कमपाउंड का general formula अलकिन के formula पर based है तो अलकिन का formula होता है C-N-H2-N और उसमें एक लड़ू लगा देंगे मतल़ एक oxygen लगा देंगे तो कार्बोनिल कमपाउंड का general formula होगी है C-N-H2-N-O जहाँ पर एन हमारा number of carbon atoms है अगर एल्डी हाइड होगा तो number of carbon एक से start होगा और अगर किटोन होगा तो number of carbon ठीरिय से start होगा अगर दोस्त एल्डी हाइड का common name पढ़ेंगे तो देखिए दोस्त common name का मतलब हो गया गाउं में प्यार से बोले जाने वाले भासा कोई common name बोलते है जिसे माले कोई बच्चा मंगलवार को जनम लिया तो उसको मंगरा बोल दिया कोई लड़की मंगलवार को जनम ली तो उसको मंगरी बोल दी गया तो यह हमारा क्या है दोस्त common language है कहां का गाउं का तिसी को बोलते common name देखिए दोस्त अगर यूपेक नेम में जो carbon है मारा aldehyde और ketone functional group दोनों मारा carbon containing functional group है लेकिए aldehyde carbon हमेशा first carbon उसका position होता है तो देखिए दोस्त एक carbon के aldehyde को formaldehyde बोलते हैं दो carbon के aldehyde को acetyl dehyde बोलते हैं तीन carbon के aldehyde को propional dehyde बोलते हैं चार carbon के aldehyde को butyral dehyde बोलते हैं और पांच carbon के aldehyde को bhelier aldehyde बोलते हैं तो देखिए दोस्त दो carbon है और उसमें से एक branch लगा हुआ है और वहाँ पर aldehyde functional group जुड़ा हुआ हुआ है तो वह हमारा isobutyral alde एक हमारा भिनाईली कारबन और भिनाईली कारबन से जुड़ा हुगा है एल्डिहाईट फशनल ग्रूप तो common name हो गिया अमारा एक्रोलीन, अगर बेंजीन के रिंग से सीधा जुड़ा हुगा है अल्डिहाईट फशनल गूरूप तो इस compound का नाम हो गिया cinemaldehyde अम लोग दोस common name ketone का पढ़ेंगे तो common name ketone का ketone को अम लोग दोस divalent keto group बोलते हैं तो अगर divalent keto group के दोनों खाली bond में methyl group लगा हो तो उसका common name हो गिया dimethyl ketone अगर divalent keto group के दोनों खाली bond में methyl group लगा हो तूस कमपाउन्ड का नाम हो गिया डाइथाइल केटोन, अगर डाइबैलेनड केटो गुरूप के एक खाली बोन में मिथाइल गुरूप लगाओ, तूईस कमपाउन्ड का कोमन नेम हो गिया इथाईल मिथाइल कीटोन डाय भेलन किटो ग्रूप के अगर दोनों खाली बोन में आईसो प्रोपाईल ग्रूप लगा हो तो इस कमपाउंड का नाम हो गया डाय आईसो प्रोपाईल किटोन अगर डाय भेलन किटो ग्रूप के दोनों खाली बोन में तरसरी ब्यूटाईल ग्रूप लगा हो तो इस कमपाउंड का कॉमन नेम डाय तरसरी ब्यूटाईल किटोन हो गिया अगर डाय भेलन किटो गुरूप के दोनों खाली बोन में बेंजीन का रिंग लगाओ तो इस कमपाउंड का कॉमन नेमोगिया डाय फिनायल किटोन अगर divalent keto group के एकखाली बन में ethyl group लगा हो और दुसरा खाली बन में phenyl group लगा हो तो इस compound का common name ethyl phenyl ketone हो गिया तीस तरह हमारा दोस्त common name अब देखे दोस्त डाय भैलन किटो गुरूप के अगर एक खाली बोन में मिथाईल गुरूप लगाओ और दूसरा खाली बोन में फिनाईल गुरूप लगाओ तीस compound का common name हो गया मिथाईल फिनाईल किटोन और सबसे famous name में असिटो फिनोन और डाय किटो गुरूप के दोनों गुरूप में फिनाईल गुरूप लगाओ तीस compound का common name डाय फिनाईल किटोन हो गया और famous name है बेंजो फिनोन तो इस सरमार दोस्त common name अल्लिहाइड और किटोन का खतम हुआ तो दोस्त चिते की चाल बास की नजार और हिमांसुकुमार के कैलकुले पर कभी सक नहीं किया जा सकता तो दोस्त अच्छा चलता हूँ दुआओं में याद रखना मेरे जीक्र का जुबा पर ख्यार रखना